हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ अपनी एक नई रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ जो मैं फॉलो करती हूँ। बाबा रामदेव की रेमेडी है जो सर्दी खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अभी मेरे को हल्का हल्का सर्दी हो गया है, नाक बह रहा है। मैं बोली मैं खा रही हूँ तो आपको क्यों ना दिखाऊँ, तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ मैं क्या खाती हूँ। मैंने ये देखो, इधर मैंने एक प्लेट में 4 से 5 मैंने बादाम ले लिए और इसी के साथ मैंने थोड़ा सा अजवाइन लिया है और इसी के साथ मैंने काली मिर्च लिए 2 टोंग, 2 नहीं चाहिए तो 1 पण लेना ज़रूरी है। और शक्कर के 2 दाने, ज़्यादा आपको पता है मैं शक्कर नहीं खाती हूँ, चीनी, इसलिए मैंने 2 दाने शक्कर के लिए हैं। अब इसको मेरे को फाइन पेस्ट बनाना है। इसको अब मैं पेस्ट बना ली। अब इसको हम पानी के साथ या ऐसे ही चबा कर खा सकते। जो अजवाइन का जिसको टेस्ट पसंद नहीं हो पानी के साथ भी पी सकता है। ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, बहुत ही यूज़फुल है। आपको ये मेरी रेमेडी कैसी लगी आप मेरे को ज़रूर कमेंट करके बताना। मगर ट्रस्ट मी गाइस, आपको इतना होगा कि यार कितनी अच्छी सर्दी आपको जड़ से गायब हो जाएंगे। चाहे सर्दी हो, कफ हो, खांसी हो, मिनटों में भाग जाएंगी। अच्छा लगे वीडियो तो लाइक करें।